हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल आंचल स्मार्ट हाउसवाइफ। तो आज मैं आपको बताने जा रही हूँ टेस्टी चटनी, जिनके लिए मैंने ये इंग्रेडिएंट्स लिए हैं जो आप देख सकते हैं। मैंने 2 टमाटर लिए हैं, 1 प्याज लिए है, 1 आंवला लिया है, थोड़ा सा हरा धनिया लिया है, थोड़ा जीरा लिया है आधा चम्मच, और थोड़ा सा मेथी पत्ता लिया है थोड़ा सा आधा चम्मच, और आधा चम्मच ही मैंने ये अदरक लिया है छोटा सा टुकड़ा, और ये 8-10 लहसुन की कलियां ली और 4 हरी मिर्च। तो अब हम इन सबको काट लेंगे और थोड़ा सा इसमें हम हींग भी डाल देंगे तो टेस्ट अच्छा आता है। और अब हम इनको काट लेते हैं। काट के हम सीधा जार में डाल देते हैं इसको। देखिए, कट कर लेते हैं। बनाकर देखना, खाने में बहुत ही टेस्टी बनती है चटनी ये। और आप आलू के पराठे के साथ, पनीर के पराठे के साथ, जिसके साथ भी खाना चाहें, बहुत ही स्वाद बढ़िया आता है इसका। तो हम ऐसे ही डाल देंगे, कट करने की जरूरत भी नहीं है। थोड़ा सा हींग डालेंगे, थोड़ा सा डालेंगे, ज्यादा नहीं। और स्वाद अनुसार जितनी भी आपकी क्वांटिटी है चटनी की, वो आप नमक डाल दो आधा चम्मच टाइप, और थोड़ा सा सूखा हरा धनिया, थोड़ी सी हल्की सी लाल मिर्च, और इसको और भी स्वादिष्ट बनाने के लिए मैं इसमें डालती हूँ 2 चम्मच दही, जिससे इसका स्वाद बहुत अच्छा आता है। और अब इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। आधा कटोरी हम इसमें पानी ऐड करेंगे ताकि अच्छे से पिस जाए। तो बस ये चटनी हमारी रेडी है पीसने के लिए। देखिए, हाँ बस पिस ही चुकी है, बस थोड़ी। अब ये देखिए, हमारी चटनी बिल्कुल रेडी है, बिल्कुल पिस के तैयार हो गई है। कितना अच्छा इसका स्वाद बहुत अच्छा आता है ऐसे। तो ये देखिए कितनी टेस्टी, कितना अच्छा कलर लग रहा है इसका। खाने में तो उससे भी टेस्टी है। बनाकर देखना और खाना। थैंक यू वेरी मच।